नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मालवी टेक पर। दोस्तों आज हम कुछ रिपेयर नहीं करेंगे, एक छोटी सी चीज़ बताना चाहता हूं मैं आपको कि आपके पास आईफोन X से लेकर के आईफोन 13 प्रो मैक्स तक अगर आपके पास कोई भी स्पीकर की प्रॉब्लम के लिए आता है, ईयर स्पीकर प्रॉब्लम के लिए आता है, तो आप पुराना स्पीकर कैसे ठीक कर सकते हो। आप आज मैं करके दिखाऊंगा और दिखाऊंगा क्या प्रॉब्लम होती है, किस रीजन से ख़राब होता है स्पीकर। क्या होता है कि फ़ोन गिरने पे ही ख़राब होता है, फ़ोन कभी ना कभी गिरता है, तभी ईयर स्पीकर में सडनली स्पीकर बंद हो जाता है और ख़राब हो जाता है। तो हम पुराने स्पीकर को ही ठीक करेंगे। आप इस चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड लाइक कर लें, बेल आइकन जरूर से ज़रूर दबा लें, क्योंकि रिपेयरिंग से रिलेटेड वीडियो लेके आता रहता हूँ अपने चैनल पर। तो चले मैं दिखाता हूँ कि क्या प्रॉब्लम होती है स्पीकर में, किस वजह से ये ईयर स्पीकर में आवाज़ आनी बंद हो जाती है। जैसे कि दोस्तों देख सकते हो मेरे पास ये स्पीकर है, ये इसका मैग्नेट है आईफोन 11 प्रो मैक्स का। तो आपको इस साइड की सील नहीं तोड़नी है, आपको इस साइड की सील आपको नहीं तोड़नी है, आपको तोड़नी है इस साइड की सील, जिधर की साइड मैग्नेट होता है। तो क्या होता है दोस्तों कि इसकी ये वायर जा रही है ना, आपको दिखाता हूँ। एक ये वाली वायर है और एक इधर से वायर जा रही है। तो क्या होता है दोस्तों कि ये गिरने के बाद ये वायर टूट जाता है, ब्रेक हो जाता है। तो हम इसी को सोल्डर कर देंगे ना यहाँ से, तो ये हमारा पुराना स्पीकर ही डन हो जाएगा, ओके हो जाएगा। आपको खोलने का तरीका बता देता हूँ। यहाँ पर साइड साइड में ग्लू लगा रहता है, आप ब्लेड, सर्जिकल ब्लेड होता है, उसके सहारे से आप आराम से खोलोगे तो ये निकल जाएगा। ये वाला पार्ट आपका, ये वाला पार्ट निकल जाएगा और ये वाला पार्ट आपको दिख जाएगा। आपके पास माइक्रोस्कोप हो तो माइक्रोस्कोप से देख करके आप जंपर कर सकते हो। तो मैं जंपर बता देता हूँ आपको कैसे करना है, कैसे सोल्डिंग करनी है। आप वीडियो पे बने रहें एंड तक। जैसे कि दोस्तों देख सकते हो आप माइक्रोस्कोप में कि इसकी वायर किस तरीके से टूटी हुई है, आपको दिखाना चाह रहा हूँ मैं। और दूसरे साइड की वायर बिल्कुल सही है। तो हम इसे क्या करेंगे कि सोल्डर करते टाइम सर्जिकल ब्लेड से हल्का हल्का स्क्रैच कर लेंगे। इसके बाद इसमें सोल्डर करेंगे तो अच्छी तरीके से सोल्डर हो जाएगा और ये जो हमारी वायर टूटी हुई है ये आपस में जॉइंट हो जाएगा। इसके बाद हमारा स्पीकर चल जाएगा। तो क्या होगा दोस्तों कि इससे कि ये वाला स्पीकर तो हमारा ओरिजिनल रहेगा और ये लॉन्ग टाइम के लिए होगा। तो हम इसे ही जंपर करके एक बार देखते हैं, सोल्डर करके देखते हैं हमारे ये वाला स्पीकर चलता है नहीं चलता, और मल्टीमीटर से चेक करके बताएंगे कि दोनों साइड बीप आ रहा है नहीं आ रहा है। आप वीडियो पे एंड तक बने रहे दोस्तों। दोस्तों चलें अब इसका स्पीकर हम चेक करके दिखाते हैं आपको स्पीकर चेक करके दिखाता हूँ। आप मल्टीमीटर पे देखते रहो, बीप मोड में है, दोनों साइड बीप आ रहा है। इसका मतलब हमारा स्पीकर रेडी हो गया, ठीक हो गया है, ये चलने की कंडीशन में दोस्तों चल जाएगा ये। इस तरीके से आप पुराने ही स्पीकर को आप कैसे ठीक कर सकते हो, आज इस वीडियो में मैंने स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बताया। आई होप कि आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो दोस्तों। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करना। जल्द मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अभी के लिए इतनी। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।